ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਤਸ਼ਾ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆਫ ਕੋਰਸ ਅੰਕਲ। ਅੰਕਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਵਿਦਆਊਟ ਹੈਜੀਟੇਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਆਤਸ਼ਾ ਦੀ ਇੰਗੇਜਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਤਸ਼ਾ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਇਓ। ਇਹ ਸਭ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਅੰਕਲ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਜਲਦੀ ਇਹ ਸਭ? ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਵੇਟ ਕਰੀਏ? ਮੇਰੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਦੋ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਆਤਸ਼ਾ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਵਿਚਾਰੀ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਉਹ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੇ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਔਰ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅੰਕਲ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਪਰ ਇਸ ਵਾਰ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਕੁਛ ਵੀ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਸਹੀ ਹੋਏਗਾ। ਮੈਂ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੰਮੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਆਹ ਅੰਬਰ ਦੇ ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਔਖੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਆਤਸ਼ਾ ਦੀ ਉਮਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਬੇਵਜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਮੁੰਡਾ ਲੱਭਣ ਦੇ ਲਈ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇਗਾ ਨਾ। ਏਦਾਂ ਦੀ ਨੌਬਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਅੰਕਲ ਜੀ, ਔਰ ਆਤਿਸ਼ਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਹੋਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਆਂਟੀ ਆਂਟੀ ਤੁਸੀਂ ਹਲੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਗੁੱਸਾ ਹੋ? ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਅੰਬਰ ਦੇ ਵਿਆਹ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਆਈ ਐਮ ਸੋਰੀ, ਆਈ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੀ। ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਓ, ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਹਾਸਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਪਰ ਜੋ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਆਂਟੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਚਾਰਮੀ ਔਰਗੈਨਿਕ ਟੈਕਸਟਾਈਲਸ ਦੇ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ HR ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਵਾਟ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਟਾਈਮ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਸਾਡੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੋਂ ਕੁਛ ਨਾ ਬਚਿਆ ਰਵੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮਾਮਾ ਜੀ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ, ਸੋ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਉੱਥੇ ਵੈਕੈਂਸੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਕੌਣ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਜਾਤ, ਆਈ ਮਸਟ ਸੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜੋ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਜੇ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਡਾਊਟ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਅੰਬਰ ਅਤੇ ਉਸ ਅਵਨੀ ਨੂੰ।
उन्हां दोनों ने मिलके मेरी पिट पिछे अंकत ते उस लो क्लास कुड़ी नूं मिलाउण दा प्लान बनाया सी ना। जे हमेशा लड़दे रहण दे बावजूद भी वो मिलके काम कर रहे ने, इहदा मतलब कुछ ना कुछ डेफिनेटली गलत हो रहा है। मैनू डेली उन्हां दी अपडेट चाहिए है चाहत। जरूर मिलेगी आंटी, इसीलिए तो मैं उस ऑफिस च जॉब स्टार्ट की है ना। अंबर, अंगद हाल तक घर नहीं आए। मैं उन्होंने फोन किया, मैनू कहते कि जदों मेरा दिल करेगा मैं उदो आ जाऊंगा। ठीक ही कह रहे हो मॉम, तो मेरे नाल ही घर आया सी ना। हाँ आए सी पर फिर चले गए सी। मॉम उसका कॉल भी नहीं लग रहा, वो कुछ कह के गया सी? हाँ मैनू कह रहे सी कि उस सारे पासे तो फंसे हुए ने, निकल नहीं पा रहे। मैं उन्होंने कॉल करके कहा कि तुसी घर आ जाओ, पर मैनू कहते कि मेरी लाइफ है, मेरी मर्जी। मैनू तो बहुत डर लग रहा अंबर कि तू तो फिर ऐसा वैसा कुछ ना कर बैठन। अंगद कम हियर। यस मॉम। किथे सी अंगद, क्यों सानू बार बार परेशान करने के तरीके लभदे रहने हो, क्यों कर रहे हो सब कुछ? मॉम आई एम नॉट ड्रंक, हैं तुसी ऐदां क्यों बिहेव कर रहे हो जिवें मैं फिर तो पी के आया हूं। और वैसे भी मैनू थोड़े सवालों के जवाब देने की जरूरत नहीं है, और मैं कोई छोटा बच्चा नहीं है मॉम कि घरों बाहर जावा तो गवा जाऊंगा। सो प्लीज़ एवं बार बार क्वेश्चन पुट करके मैनू इरीटेट ना करो। अच्छा तो तेनू असं इरीटेट कर रहे हैं, उल्टा तू सानू परेशान कर रहे हैं। अंगद तू की चाहना है कि तू परेशान हो में ते आपा देख दे रही है? नहीं ये तो नहीं हो सकता। जे तू परेशान है तो सानू पता होना चाहिए कि तू क्यों परेशान है। टेल मी नाउ ब्रो। मैनू लगता है हुण आतिशा जी सिर्फ अपने फादर दे ही सुनेंगे। जे उन्होंने कहता कि ये विआह नहीं हो सकता तो विआह नहीं कराएंगे। हर चौंक चौराहे ते बन रहे मेरे प्यार दा तमाशा, फिर मैनू रोंदा देख के ये जमाना हंस के में सकता है। आई गेस चाहत दा मेरी कंडीशन बारे दस देना मेरे ही फेवर च काम कर रहे है। थैंक गॉड कुछ तो सही होया। ब्रो कुछ भी सही नहीं हो रहा, पर मैं सही हो जाऊंगा। जस्ट गिव मी सम टाइम। Yeah, we'll start manufacturing in Chami designs very soon. Us to baad aap ek test conduct kar lange, then product nu market de vich launch kar dange. Fir vekhde haan ki lokan da response ki hai. Yeah, tusi designs di tension lo. Designs unique te attractive bhi honge. Thank you.
या मैं तो करता अपने एम्प्लॉय कह के ना डिजाइन थोड़ा सेंड करवा दूंगा तो एक बार गो थ्रू कर लेना देन विल कनेक्ट सून. थैंक यू जेंटलमैन. थैंक यू सो मच. बाय. तेन कर समझ नहीं आता जे मैं कॉल पिक नहीं कर रहा मैं बिजी होऊंगा पांच कॉल कर लूंगा. अच्छा मतलब जो तू फोन करना होंदा तो तू कर सकदा ते जदों मैं करना होंदा उदों मैं मुहरे कड़ा के करा. वैसे भी मैंने कोई शौक नहीं है तेरे नाल गल करन दा. मैं कोई इंपॉर्टेंट गल करनी सी इसलिए तेनू फोन कीता. किसे तेनू ई ता नहीं लग रहा कि मैं तेरे नाल फ्लर्ट करना चाह रही हां? ए जे शट अप. जो गल करनी है सीधा कर. मेरे को फालतू टाइम नहीं है नाल तेरे लिए सारी रात नहीं बई मेरे को. मैं तेरी रात दा करना भी की है तो एक बार अपने घर तो बाहर आ. की क्यों बिना बहस किए तू मेरी कोई गल नहीं ना मननी होंदी. तू बाहर आएगा तेनू खुद पता चल जाएगा कि मैं क्यों कह रही हूं. आ भी जा हुन करवा चौथ दा चांदनी है सो तेनू इन्ना टाइम लग रहा है. तू सारी बकवास रब को अपने हिस्से लिखवा के आई है. एक मिनट चुप नहीं कर सकती? चुप रहने कोई किसी ने फोन क्यों करेगा? तू बाहर आना. ओके फाइन कमिंग. टिमी स्केड्यूल ऑल माय मीटिंग्स एंड या डोंट डिस्टर्ब अंकल. ना तो तू कोई कुड़ी लग रही है ते ना ही किसी कुड़ी ने तेरे वाल मुंह करना है. ये जिम्मेवारी भी मैंने ही बेचारे ने चुकनी पैनी है. टिशू दीदी की खुशी लिए मैं तेरे नाल ब्याह करा लांगी. ये सब की इतनी तोड़ मिट्टी साड़ी फैक्ट्री दे विच नहीं होएगी जिन्नी साड़ी ऑफिस दे विच है. आई थिंक साड़े ऑफिस दे एम्प्लॉयज इस ऑफिस नू क्लीन रखने दे विच इंटरेस्टेड ही नहीं है. उन्हां दा ध्यान तां किसे होर गल्लां च घुम्मिया फिर रहा. सर मैं अपनी असाइनमेंट कंप्लीट कर देती हूं प्लीज एक बार चेक कर लो. मैं चेक कर लूंगा तू जा सकती है. ए इन्ना गुस्सा किस गल का दिखा रही है मैनू? रिजेक्शन करके गुस्से तो नहीं है. एनीवेज मैनू लगता नहीं है कि वो मैनू सीरियसली प्रपोज कर रही थी. पर वो की सोच रही होएगी? मैं इस गल की फिक्र क्यों कर रही हूं? हुन दसना चाहोगे कौन है वो? चाहत सी आतिशा जी. चाहत? चाहत की कर रही है उत्थे? आतिशा जी चाहत ने एक्चुअली इत्थे जॉब शुरू की थी है. जॉब तक ही बस मैनू इरिटेट ही कर रही है आतिशा जी. की जॉब शुरू की थी है? हाँ जी मैं भी ऐदा ही शौक होया सी. बस एक दिन एवं अपने ब्रदर नाल आ गई ते साड़ी कंपनी दा एचआर डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिया. आई डोंट नो वो ये सब करके की हासिल करना चाहती है. हेलो आतिशा जी. आतिशा जी हेलो आर यू लिसनिंग टू मी? मैं तो आड़े नाल बाद विच गल करदी अंगद जी मम्मी बुला रहे ने. हेलो बड़े थके थके जे लग रहे हो. की गल तबीयत ठीक नहीं है? पता नहीं शोभा जी मौसम बदलन करके है या बसां दे विच ट्रैवल करके थोड़ी तबीयत मैनू ठीक नहीं लग रही. मैनू बहुत ज्यादा घबराहट हो रही है. इत्थे पसीना भी आ रहा. मैं इस करके सोचा कि घर आके थोड़ा आराम कर लवां. ये तुसी वधिया कीता घर आ गए. बुखार तो नहीं है जी? तुहानू लगता है ब्लड प्रेशर बढ़ गया.
पता नहीं माता रानी दी की मर्जी है, मेरी पहले ही तबीयत खराब है, हुण तुसी भी। जे सानू कुछ हो गया ते बच्चियां दा की होएगा जी? इसे लिए मैं आतिशा का विआह बड़ी जल्दी करने लिए कह रहा शोभा जी, कि ना हो कुड़िया का विआह देखने तो पहले ही मैं अपनी अखा बंद कर जावा। चुप करो जी, एवं जो मुंह चाहता बोली जा रहे हो। देखना आतिशा का विआह भी छेती हो जाना, माता रानी ते भरोसा रखो। जेल तो बाहर आन ली, बहुत बहुत मुबारक गौतम। जेल मैनू तो ऐसा लग रहा सी मैं जिवें नानके गया हूं। वैसे भी किसी जेल दी इन्नी औकात नहीं कि गौतम नूं रोक सके। बाय द वे तू कह रही सी कि तेरे कोल उन्हां दोवां नूं बर्बाद करने एक प्लान है, की है? प्लान भी है ते श्योरिटी भी कि ए प्लान जरूर वर्क करेगा। बहुत हो गया बिल्डअप, प्लान दस की है? सो प्लान ए है कि अंबर कपूर ते अवनी अरोड़ा तुसी दोनों ने मिलके मेरे सारे प्लान्स ते पानी फेरिया सी ना, मेरे तो मेरी प्लेजर, मेरा बिजनेस सब कुछ खोलिया तुसी। इत्थों तक कि तुहाडे करके मैनू जेल जाना पिया, पर मैनू ये दसण विच बहुत खुशी हो रही है कि तुहाडी जित दे जशन हुण खत्म होण वाले ने। हुण मेरी जित ते मेरे बदले दे टंके वजणगे। तैयार हो जाओ गौतम। काम हो गया? हुंदा कि बिना नाले जेड़े काम दे पैसे मिलते हो वो तो मेरे तो मिनटा च हो जाता आ ला तेरे पैसे। वैसे तेरी तो डबल लॉटरी लग गई, इको न्यूज़ तो पैसा भी कमा लिया, जो दो न्यूज़ वायरल होगी फेम भी कमा लेंगे बस इदा ही है। थैंक्स। हेलो चाहत, अपना काम हो गया है? हाँ, तो जेड़े तू पैसे दिते सी वो भी दे दिते ने उन्हें। हुण तू देखी जा जिन्हां ने मिलके सानू बर्बाद किया सी ना किवें आपस च लड़ लड़ के मरन गए। सुन ले, तू की समझदा है
ਅਸੀਂ ਔਰਤਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ। ਤੂੰ ਗਲਤ ਸੀ। ਬ੍ਰੋ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ? ਆਈ ਮੀਨ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਮੇ ਬੀ ਸਮ ਰਾਈਵਲ। ਚਲੋ ਚਲੋ ਬ੍ਰੋ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕੰਮ ਕਿੱਥੇ? ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਜੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਚਲਾ ਗਿਆ ਨਾ, ਤੇਰੇ ਵਰਗਿਆਂ ਦੀ ਹੋਰ ਹਿੰਮਤ ਵੱਧ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਾਕੀਆਂ ਲਈ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਹੇ, ਇਹ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਟਸ ਨਨ ਆਫ ਯੋਰ ਬਿਜ਼ਨਸ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਲਈ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਡਿਸਟਰਬ? ਤੂੰ ਸਭ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ 5 ਮਿੰਟ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਤੇ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤੂੰ ਇੰਨੇ ਆਕੜ 'ਚ। ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਦਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੂੰ। ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਚਿੱਤਰ ਪਰੇਡ ਕਰੋ ਇਸ ਵੱਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਦੀ। ਲਿਸਨ ਲਿਸਨ ਲਿਸਨ, ਜਸਟ ਲੀਵ ਹਿਮ ਐਂਡ ਹਟ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਕੋਈ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਐਂਡ ਜਸਟ ਸਟੌਪ ਸਟੌਪ ਅਗਰ ਡੋਨਟ ਟੱਚ ਦੈਮ। ਇਹ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੇ ਲਿਸਨ, ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਹ ਅੰਬਰ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂ ਘੇਰਿਆ ਹੋਇਆ? ਪੱਕਾ ਕੁਝ ਗਲਤ ਹੋਣ ਵਾਲਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਸੁਧਾਰੀਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਨੇ, ਡੰਡਿਆਂ ਨਾਲ ਸੁਧਰੋਗੇ। ਸਾਈਡ ਹੋ ਜਾ ਕੁੜੀਏ, ਜੇ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਆਏਗੀ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਖਮਿਆ ਜਾ ਭੁਗਤਣਾ ਪਏਗਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਖਮਿਆਜ਼ਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਭੁਗਤਣਾ ਪੈਣਾ। ਤੇ ਰਹੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਵਾਂਗੀ। ਦੀ, ਆ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਅੰਬਰ ਬਰੋ ਬਾਰੇ ਨਿਊਜ਼ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ? ਕੀ ਕੀਤਾ ਮੈਂ? ਮੈਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? ਮੈਂ ਨਾ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਨਾ ਹੀ ਕਰੋ। ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਹੈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਕਾਫ ਵਾਲੀ ਕੁੜੀ ਖੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਹੋ। ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ? ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਕ੍ਰਿਤ, ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਅੰਬਰ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਲੈ ਲੈਣੀ ਆ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਅੰਬਰ ਨੀ, ਅੰਬਰਵੀਰ ਜੀ ਕੋ ਮੈਂ ਫੀਲ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਦੇਣ ਤਾਂ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਰਿਸਪੈਕਟ? ਭਰਾ ਬਣਾਉਣਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਬੋਲੋ ਨਾ। ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ? ਤੂੰ ਇੰਨੀ ਐਕਸਾਈਟਿਡ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ 2-4 ਕੰਮ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਏ ਆ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤ ਬਣ ਗਏ ਆ? ਦੁਸ਼ਮਣ ਸੀ ਤੇ ਰਹੇਗਾ। ਹਾਂ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਪਰ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਾਲ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕ੍ਰਿਤੀ, ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਸਟ ਰਵਿੰਦਰ ਤੋਂ ਐਜ਼ ਅ ਜਰਨਲਿਸਟ ਅੰਬਰ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ, ਮੌਕੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਚੁੱਕਿਆ। ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਦੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਨੈਟ ਤੇ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਨਾ 2 ਮਿੰਟ 'ਚ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਹੋਣਾ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੀ, ਜੋ ਹੋਣਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਪੱਕਾ ਉਸ ਡਰਾਮਾ ਕੁਈਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਉਹੀ ਮੈਨੂੰ ਨੀਚਾ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਚੁੱਕੋ ਨਾ ਫੋਨ।
चुक लो ना, फोन चुको। नहीं नहीं मेरे तो नहीं गल होनी, प्लीज अकृति। हैं तोड़े तो गल नहीं होनी, अगे तो बड़े चुलबुल पांडे बन दियो ते हुन मक्खी दी तरह लुकन दी कोशिश कर रहे हो। बस इन्ने कु दबंग सी तुसी दी, फोन चुको तो सही, कहना की चाहते ने, प्लीज फोन चुको, चुक लो पक्का। की कर रही है? की कर रही है मैं? कुछ नहीं। बाय द वे कुछ भी कर रही हूँ, तेनू क्यों दसा? एक तो इतनी लेट फोन कर रहा है। तेरा हर बार बकवास करना जरूरी होता? लिसन अम्मी, टेल मी द ट्रुथ, तेनू इस वायरल वीडियो के बारे कुछ तो पता है ना? एनिया मैनू बेवकूफ बनाने की कोशिश ना करी, क्योंकि तेरा ते उस वायरल वीडियो वाली कुड़ी दा स्काफ बिल्कुल सेम है। मैं तेनु पहले दस चुकी हूं कि मैनु इस बारे कुछ भी नहीं पता, ते जरूरी नहीं कि जो स्काफ मेरे कोल होवे किसी होर कुड़ी को हो नहीं सकदा। तो मुड़ मुड़ के मेरे ते डाउट क्यों करना शुरू कर दिना? अम्मी मैंने नटंकी करने की लोड़ नहीं है, मैनु सीधा सीधा दस कि सच की है, ये सब तू कीता है ना? साड़ी बच्ची दा प्यार है वो, उहदे दिल दी रीझ है वो, सानू किसी भी तरीके नाल ये व्याह कराउणा चाहीदा है। तुसी इस बारे सोचना बंद कर दो। तुसी ये देखो कि उन्होंने सानू पार्टी ते बुलाया भी, और वो भी किन्नी आकड़ दे नाल। कोई गल नहीं जी, सब तो वड्डी गल ये है कि उन्होंने बुलाया है। ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੁਲਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗੜਬੜ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਗੇਜਮੈਂਟ ਦੀ ਡੇਟ ਵੀ ਫਿਕਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਦੀ ਡੇਟ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਔਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਪਤਾ 10 ਸਾਲ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣ। ਦੇਖੋ चंगा चंगा सोचो, तुसी तुसी जो दिल आए तुसी बोली जा रहे हो। कई बारी ना जुबान ते सरस्वती बैठी हुंदी है, जो कहो सच हो जांदा है। नाले माया जी आप चल के साडे घर आए ने, मैनू ते पूरी उम्मीद है कि मेरी आतिशा दे चंगे दिन शुरू हो गए ने। की होया यार? प्रो दे केस में कुड़ी दी वीडियो वायरल हुई है। उस वीडियो में कुड़ी ने ना उन्हें खिलाफ बहुत कुछ बोला है, एंड ब्रो इज वेरी एंग्री अबाउट इट। यार मैनू लगता है इस सब तो बाद ना प्रो कुड़ियों होर भी ज्यादा नफरत करन लग जाएंगे। मैनू नहीं लगता कि ब्रो साड़ी एंगेजमेंट तो बाद या एंगेजमेंट तो पहला ਵਿਆਹਲੀ ਮੰਨਣਗੇ ਯਾਰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਾਊਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇਗਾ, ਤੇ ਇਹ ਨਾ ਸੌਖਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ। ਲਿਸਨ, ਮੋਮ ਦੀ ਬਰਥਡੇ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਸਾਡੀ ਅਗੇਂਜਮੈਂਟ ਦੀ ਡੇਟ ਅਨਾਊਂਸ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਸੋ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੂੰ ਬ੍ਰੋ ਨੂੰ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਹ ਵਿਆਹਲੀ ਮੰਨ ਜਾਣ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ तू किमें करेंगी, बट प्लीज यार। मैं किमें करांगी? अवनी तू सुने नहीं जिमें मेनका ने विश्वामित्र की तपस्या पांग की थी? हाँ फिर? हाँ फिर की? आई मीन मैं तो मेनका बन नहीं सकता ना, बिकॉज ऑफ जेंडर प्रॉब्लम। ऐदा कर तू प्रो दी मेनका बन जा यार, प्लीज। एक कुछ ज्यादा नहीं हो गया हुन? हाँ शायद यार, आई एम सॉरी।
मेरी जुबान फिसल गई, पर अब नहीं। पता नहीं मैनू एवं लगता कि जे ब्रो नू कोई कन्विंस कर सकदा ना तां तू है यार। गलत लगता तेनू, तेरा ब्रदर ना मेरी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करता, ते ना ही मैं। यार अपनी ये ना समझी, मैं ता कह रहा क्योंकि मॉम ने ये सब किया, पर मॉम भी अपनी जगह सही नहीं यार। मैनू भी ब्रो बारे सोचना पैना है। यू नो व्हाट, मैं ते चामी ही ब्रो दी दुनिया, और चारमी तो पहले ही दूजे घरे जा चुकी है, और मेरी मैरिज तो बाद तो ब्रोस बिल्कुल ही कल्ले रह जाएंगे यार। अवनी प्लीज डू समथिंग यार, मैं ना सेल्फिश नहीं हो सकता। ये सही है वैसे, एडी वड्डी डोज पहली बार ची। अच्छा चल आप चल के मरीज का हाल चाल तो पूछे ही। ओ हेलो, तू बच्चे वांग बिहेव क्यों कर रहा? तेनू पता है ना ओदा दिमाग किन्ना तेज चलता है, चापा ते लुक लुक के देखते फड़े गए ना तो उन्हें समझ आना कि असि इस सब दे विच इन्वॉल्व हां। वैसे भी ओ मेरा नाम ना बिना गलो हर गल दे विच कसीड़ लेता है। ओके अंबर, जिस तरह तुसी ओ मीटिंग छड़ के आए हो ना ओ बिल्कुल ठीक नहीं है। तुहानू पता ओ साडे सब तो मेजर इन्वेस्टर्स ने। तक्ष जी मीटिंग छड़ के ना आंदा ते की करदा, उहनां दी बकवास सुनदा रहिंदा। तू वेख्या नहीं ओ एक मैसेज दे करके मैनू किन्ना कुछ बोल रहे सी। जे सब मीडिया सामने बोल देण ते मेरी इमेज दा की बनेगा? इमेज विच खराब होने बचे की है बॉस, जे हुण इन्वेस्टर भी इस बारे गल्ला करन लग पे ने ते इहदा मतलब ये ओवर ही है। डोंट वरी अंबर, मैं ना इन्हां नाल आप ही गल कर लूंगा ते मीडिया नू भी मैं आप ही हैंडल कर लूंगा। तुसी ना अज प्लीज रेस्ट करो, आई थिंक गुस्से विच कोई डिसीजन ले लूंगे तां वो वधिया नहीं होएगा। आई विल हैंडल एवरीथिंग। ओके